तो हेलो गाइस, तो कैसे आप सब देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे कंटेंट क्रिएट कर रहा था। आप लोग जानते होंगे कि मैं बहुत दिन से वीडियो बना रहा हूँ, बहुत दिन से काफ़ी दिनों के बाद मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ और ये सब चलते मैं वीडियो कंटेंट क्रिएट नहीं करता था। ठीक है, बहुत परेशानी के कारण मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो देखो, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। आप लोग तो जानवे करते होंगे कितना सब्सक्राइबर है। बस यही सब के कारण मैं वीडियो बनाना बंद कर दिया था। ठीक है, और कंटेंट तो आप लोग जानवे करते हैं, कंटेंट हम बनाते नहीं है ज़्यादा। बहुत दिन के बाद मैं इस चैनल पर कंटेंट क्रिएट कर रहा हूँ। पता नहीं इस पर भी अच्छा खासा रीच देखने को मिलेगा कि नहीं देखने को मिलेगा, तो मैं भी नहीं जानता हूँ। बट आप लोग तो कहते रहते हैं कि भाई हमको ऐसा चाहिए, वैसा चाहिए। भाई कैसा चाहिए बताइएगा तब ना भाई, इतना कमज़ोर देखिए बोलने